नमस्कार, मैं पराग अग्रवाल नीलू अग्रवाल क्लिनिक संभल। बारिश के मौसम में व सर्दी के मौसम में या फिर जैसे ही मौसम बदलता है तब देखने में आता है कि कुछ मरीजों के साथ में खांसी की समस्या बन जाती है। और जिन दवाइयों का आप प्रयोग करते हैं उन दवाइयों के प्रयोग से खांसी कुछ देर के लिए नियंत्रित भी हो जाती है, पर जैसे ही दवाई का असर कम होता है या ख़त्म होने लगता है, खांसी फिर जोर पकड़ लेती है और इस तरह यह कंट्रोल होने में नहीं आती। इसके लिए आप एक छोटा मुलेठी का टुकड़ा व 2 काली मिर्च और थोड़ी सी मिश्री मुंह में रखकर चूसें दिन में 2 से 3 बार। इस प्रयोग को आपको 2-3 दिन लगातार करना है। इससे आपको गले की खराश, गला बैठना व खांसी तीनों में ही विशेष फायदा मिलेगा। पर ध्यान रहे कि ताज़ी पानी का या हल्के गुनगुने पानी का ही सेवन करें। वह अधिक तली हुई या भुनी हुई चीज़ें ना लें। साथ ही कोल्ड ड्रिंक्स का या ठंडी चीज़ों का प्रयोग आप ना करें। यदि यह जानकारी आपको पसंद आई हो तो हमारे चैनल मंगलम आयुर्वेदिक उपचार को आप सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही हमसे जुड़े रहने के लिए बेल आइकन अवश्य प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली नई वीडियोस के अपडेट्स आपको मिलते रहें। नमस्कार।